राधे राधे दोस्तों, हिंदी टाइपिंग करने से पहले मैं अपनी सुप्रीम कोर्ट की टाइपिंग स्पीड और मार्क्स दिखाता हूँ। ये सुप्रीम कोर्ट असिस्टेंट की एग्जाम हुई थी 2022 में, जिसमें टाइपिंग स्पीड मिनिमम चाहिए था आपको 35 की, जिसमें मेरी टाइपिंग थी 48.56 और उसमें 3% अलाउ किया था मिस्टेक, जिसमें मैंने सिर्फ 1.22 मिस्टेक ही किया था, मतलब 98.5 प्लस मेरी एक्यूरेसी थी। और इसमें आप देख सकते हो इसमें मार्क्स मुझे 50 में 35 मिले थे। इसके थ्रू ही मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि झारखंड हाईकोर्ट में सिलेक्शन किसकी होगी। झारखंड हाईकोर्ट 2022 की जो टाइपिंग हुई थी वो ऑन स्क्रीन हुई थी और इसमें बैक स्पेस अलाउ था। इसमें भी हो सकता है कि आपका जो एग्जाम होगा वो ऑन स्क्रीन होगा। तो मैं आपको 1 मिनट टाइपिंग करके दिखाऊंगा कि मेरी स्पीड कितनी जाती है। आप देख सकते हो कि मेरी स्पीड 55 और 58 के बीच में लाई कर रही है और मैंने 1 ही मिनट तक का टाइमिंग में टाइपिंग किया है और आपको टाइप करना 10 मिनट, तो मेरी स्पीड घटेगी भी। और इसमें अल्ट कोड का भी ज्यादा उपयोग नहीं, क्योंकि मैंने जब टाइपिंग किया था तो उसमें 3 से 4 ही अल्ट कोड का उपयोग हुआ था। जो मैं 21 मेन इंपॉर्टेंट जो अल्ट कोड है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब बात करेंगे कि सिलेक्शन किसकी होगी। सुप्रीम कोर्ट की टाइपिंग एग्जाम में देखो कि मुझे 50 में 35 मार्क्स मिले हैं, मतलब कि अगर मैं अपनी स्पीड और बढ़ाता तो मुझे मार्क्स और मिलते। अब आप हाईकोर्ट की एग्जाम में देखो, यहाँ तो सिर्फ टाइपिंग और इंटरव्यू के बेसिस पर आपका सिलेक्शन होगा। आप अगर ये सोच रहे हो कि भाई मैं मस्त इंग्लिश में 40 की स्पीड लाऊंगा और हिंदी में 30 कर लूंगा तो सिलेक्शन हो जाएगी, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो। ये मिनिमम स्पीड है। इंग्लिश में तो आपको 40 WPM की स्पीड तो चाहिए, क्योंकि ये क्वालिफाई है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको मेहनत करनी है हिंदी में, जितना ज्यादा स्पीड हिंदी में लाओगे उतना ही आपको अधिक मार्क्स मिलेंगे। स्पीड बढ़ाने की निंजा टेक्निक है कि आप जब टाइप करते हो तो टेक्स्ट जहां पे लिखा हुआ है वहां पे आपको देखना है, ना कि जहां पे आप टेक्स्ट टाइप कर रहे हो वहां पे आपको देखना है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।